अस्सलाम वालेकुम, मैं हुसैन मोहम्मद गिलगित टाइम्स के साथ मैं इस वक्त मौजूद हूँ यहाँ मियाँ कॉलोनी के मकाम पे, जहाँ पे रात 4 बजे के टाइम एक सैलाबी रेला आया था, जिसकी वजह से अभी भी पानी इस वक्त जारी है और यहाँ रोड बंद था। अभी थोड़ा बहुत ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया है। ये मनाज़िर आप यहाँ से देख रहे हैं, मियाँ कॉलोनी वर्ज़ा के मकाम पे रात 4 बजे सैलाबी रेला आया था, जिसकी वजह से रोड हर किस्म के ट्रैफिक के लिए बंद था। अभी थोड़ा बहुत खोल दिया गया है। मनाज़िर आप यहाँ से देख रहे हैं। इस रास्ते से इस वक्त पानी अभी जा रहा है। शायद मेरे ख्याल में कोई से 5 से 6 घरों के अंदर इस वक्त पानी दाखिल हो चुका है और इस पानी को दरक दरिया से कनेक्ट करने के लिए कोई रास्ता नहीं है। आगे सारे घराने हैं जो पुरानी घरानों से चलता हुआ जिसे दरिया की तरफ जा रहा है। जो मकामी अफराद है इनका कहना है कि इधर से ऊपर यहाँ जो 12 से 10 मकानात हैं उनके अंदर पानी दाखिल हो चुका है। ये जो 7 वाला मकान आपको नज़र आ रहा है इसके अंदर पानी दाखिल हो चुका है। इधर से ऊपर वाली महला, ये जो साइड वाली महला है, इधर जो सारे घराने हैं इनके अंदर पानी दाखिल हो चुका है। और यहाँ इस साइड पे आप देखें तो यहाँ भी कोई इस पानी को गुजरने के लिए रास्ता नहीं है, तो कोई एक खेत की तरफ इसको अभी कर दिया गया हो। ये जो घराने हैं सारे इनके अंदर भी पानी दाखिल हो चुका है। ताहम कोई जानी नुकसान की बात अभी तक यहाँ के जो मकामी अफराद रात से इधर बैठे हैं उनका कहना है कि कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन माली नुकसान थोड़ा बहुत, घरों के अंदर पानी दाखिल हो चुका है और 1-2 दीवारें गिर चुकी हैं। यह मनाज़िर आप देख रहे हैं मियाँ कॉलोनी के मकाम से मैं इस वक्त मौजूद हूँ। मकामी अफराद का कहना है कि वोट का टाइम जो आप सबको पता है कि इस वक्त करीब है 7 जून को वोट होने वाले हैं, लेकिन ये रेला है या 4 बजे आया है। अभी तक कोई एक भी सियासतदान या कोई पॉलिटिकल लीडर इस वक्त कोई 10 बज चुके हैं सुबह के, अभी तक कोई भी लीडर इस वक्त यहाँ पे मौजूद नहीं है। बस वोट के टाइम भीख मांगने की तरह वोट मांगने आ जाते हैं। जब वहाँ दर बदर होती है तो तब उस वक्त ग्राउंड रियलिटी पे कोई मौजूद नहीं होता है। ये मनाज़िर आप मियाँ कॉलोनी की इस वक्त देख रहे हैं। यहाँ रात 4 बजे सैलाबी रेला है और यहाँ आप देख सकते हैं कि घरों के अंदर पानी दाखिल हो चुका है। इसको अभी एक खेत की तरफ लगाया गया है, लेकिन ये महल्ले के अंदर जितने भी घराने हैं इन सब के अंदर पानी दाखिल हो चुका है और जानी नुकसान की अभी तक इतलात नहीं है, लेकिन माली नुकसान बहुत हो चुका है।